हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पे। मेरा नाम हर्षी है और आज हम सीखने वाले हैं कुछ अल्फाबेट्स। मैंने आपको पहले की वीडियो में कुछ अल्फाबेट सिखा दिए थे। अब हम आगे के अल्फाबेट कंटिन्यू करेंगे। अभी अगला अल्फाबेट है पी। बिग पी ये है और स्मॉल पी ये। तो अब हम इसे बोलेंगे बिग पी एंड स्मॉल पी, बिग पी एंड स्मॉल पी। और इस पी का साउंड होगा फ, फ। तो अब हम इसकी पोएम शुरू करेंगे। Puff out the candles on the pink pink cake. Puff out the candles on the pink pink cake. Puff, puff, puff. अब हम इस लेटर के कुछ वर्ड्स बोलेंगे। पहला है पेन, दूसरा है पिंक एंड तीसरा है पाइप। तो हम इसे बोलेंगे पेन, पिंक एंड पाइप। अब हम अगला लेटर शुरू करेंगे जो है क्यू। बिग क्यू ऐसे होता है और स्मॉल क्यू ये। तो हम इसे बोलेंगे बिग क्यू एंड स्मॉल क्यू, बिग क्यू एंड स्मॉल क्यू। और इस क्यू का साउंड होगा वो। तो अब हम इसकी पोएम शुरू करेंगे। The duck in the pond quacks quack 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 quack. The duck in the pond quacks quack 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 all round the pond. अब हम Q लेटर के कुछ वर्ड्स बोलेंगे। पहला है क्वीन, दूसरा है क्विल और तीसरा है क्वैक। तो हम इसे बोलेंगे क्वीन, क्विल एंड क्वैक। अब हम अगला लेटर शुरू करेंगे जो है आर। बिग आर ऐसे होता है और स्मॉल आर ये। तो अब हम इसे बोलेंगे बिग आर एंड स्मॉल आर, बिग आर एंड स्मॉल आर। और इस आर का साउंड होगा र, र। तो अब हम इस आर की पोएम शुरू करेंगे। See my puppet in the rag, see my puppet in the rag, when we pull so hard. तो अब हम इस आर के कुछ वर्ड्स बोलेंगे। पहला है रॉन, दूसरा है रेड और तीसरा है रेड। तो हम इसे बोलेंगे रॉन, रेड एंड रेड। मैं आशा करती हूँ कि आपकी सारे डाउट्स इस वीडियो के द्वारा सॉल्व हो गए होंगे। और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली, फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ जरूर शेयर कीजिएगा।